female reproductive system, a set of organs which helps in reproduction in female are collectively known as female reproductive system. Means ऐसे organs जो females में होते हैं और reproduction में help करते हैं, वो सब मिलकर एक system बनाते हैं जिसे हम female reproductive system बोलते हैं. To put it simply and relate to our virtual love story of Mr. Sperm and Miss Eggy, I can say so. Here we are going to study the complete family, friends, and about the home of Miss Eggy, where she take birth and grows and get mature to meet Mr. Sperm. So let's begin. So before we study any system, we must know that what is the significance of this system, why we are going to study this system. Significance means importance. So number one is, it produces the female egg cells. Second, it transports the eggs to the site of fertilization. मतलब ये एक फीमेल एग सेल्स को मिस एगी को प्रोड्यूस करता है और उसे ट्रांसपोर्ट करता है फ्लोपियन ट्यूब तक, जहाँ पर फर्टिलाइजेशन मीन्स मीटिंग ऑफ मिस्टर स्पर्म एंड मिस एगी हैपन्स. नेक्स्ट इज द फर्टिलाइजेशन ऑफ एन एग बाय अ स्पर्म ऑकर्स इन द फेलोपियन ट्यूब्स. तो फेलोपियन ट्यूब्स वो जगह है, वो स्ट्रीट है जहाँ पर मिस एगी और मिस्टर स्पर्म मिलते हैं. After fertilization provides a place for a baby to develop. उनकी मीटिंग के बाद जो नया इंडिविजुअल बनना शुरू होता है उसको ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जगह देता है ताकि वो कुछ मंथ तक ग्रो कर सके और उसके बाद इस दुनिया में आ सके. If fertilization doesn't take place, the system is designed to maturate. See how magical this is. सिस्टम इस तरह से डिजाइन किया हुआ है, अगर फर्टिलाइजेशन होगी तो उसे ये संभालेगा और अगर नहीं होगी तो मैच्यूरेट होगा. मैच्यूरेट को आप नॉर्मल लैंग्वेज में ये समझ सकते हैं कि खून के आंसू होता है सिस्टम. दिस सिस्टम ब्लीड्स बिकॉज द स्पर्म डजंट एबल टू मीट मिस एगी. So we'll be studying about all menstruation cycle in detail in further videos. And next function is, it produces female sex hormones that maintain the reproductive cycle. ये कुछ ऐसे hormones भी produce करता है जो इस पूरी reproductive cycle को control करते हैं. Now, what are the organs in this female reproductive system? There are two kinds of organs, internal and external. So what comes in internal? First is the ovaries, and then fallopian tubes, then endometrium, uterus, cervix and vagina. So these are the internal organs. Female में ovaries होती हैं जिसमें जो फीमेल एग्स हैं वो रहते हैं, ग्रो करते हैं, मैच्योर करते हैं. एक तरह से मिस एगी का ये होम है जिसमें मिस एगी मैच्योर होने तक रहती है. जैसे मेल्स में टेस्टिस होती हैं स्पर्म्स के लिए, वैसे ही फीमेल्स में ओवरीज होती हैं. एंड देन फेलोपियन ट्यूब्स. फेलोपियन ट्यूब्स एक पासेज वे है जिसमें जो ओवरी एग रिलीज करती है वो यूट्रस तक लेके जाता है. प्लस दूसरा फेलोपियन ट्यूब्स क्या करती है, मिस एगी और मिस्टर स्पर्म के मिलने का मीटिंग पॉइंट है जहाँ फर्टिलाइजेशन होती है. देन द थर्ड इज एंडोमेट्रियम, यूट्रस एंड सर्विक्स. दीज थ्री स्ट्रक्चर्स आर बेसिकली कम्स फ्रॉम यूट्रस. एंडोमेट्रियम जो है यूट्रस की इनर लाइनिंग होती है, और जो सर्विक्स है वो यूट्रस का नीचे वाला नैरो पार्ट होता है जिसे यूट्रस की नेक भी बोलते हैं. लेकिन इन तीनों पार्ट्स के फंक्शंस अलग अलग हैं, इसलिए उनको सिंप्लीसाइज करने के लिए हम तीनों स्ट्रक्चर्स को अलग अलग पढ़ेंगे. देन कम्स द वेजाइना. दिस इज ऑल्सो अ पासेज वे विच कनेक्ट्स सर्विक्स टू द वुल्वा, द एक्सटर्नल जेनाइटल्स ऑफ अ फीमेल. So this is the external genitals which we can see from the outside of a female body, and it contains few more structures like mons pubis, labia majora, labia minora,
clitoris, urethral orifice, vaginal opening, hymen, and Bartholin's glands. So here we can see the diagram. In this, you can see this is ovary and this is the fallopian tube, and this portion is uterus, and this inner covering is endometrium, and this outer covering of uterus is myometrium. And in this ovary, we can see there are many cells which forms Miss Eggy. And this is the cervix, lower portion of the uterus. This is the narrow portion, and then this comes the vagina. And after the vagina, this outer portion is vulva. We can see here in this diagram. Here are the parts of vulva, external genitals. This is the mons pubis area, labia minora, labia majora, outer covering. This upper portion is clitoris, then urethral opening, vaginal opening, and below you can see anus, and this middle part is perineum. This is called as perineum. So now let's study about the ovary. These are also known as female gonads. Gonads उस organ या structure को कहते हैं जो gamete produce करता है. Gamete क्या होता है? एक ऐसा cell होता है जो दूसरे cell के साथ मिलकर एक नए individual को पैदा कर सकता है. That is called as gametes. और जो gametes को produce करते हैं उसको हम gonads बोलते हैं. So what ovaries do? Ovaries produces eggs. Every female is born with a lifetime supply of eggs. जो ovary है वो eggs को produce करती है. दूसरा point क्या कहता है कि every female is born with a lifetime supply of eggs. This is very important point. Males में क्या होता है, puberty के बाद sperms बनना start होते हैं testes में. लेकिन females में क्या होता है, जब females का birth होता है तो ovary के अंदर ही कई लाख cells already होते हैं जो मैच्योर होना पुबर्टी में शुरू होते हैं, लेकिन वो इमैच्योर स्टेट में ड्यूरिंग बर्थ ही प्रेजेंस होते हैं. थर्ड फंक्शन ऑफ ओवरी इज दे ऑल्सो प्रोड्यूस हार्मोन्स, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन. ये दो हार्मोन्स ओवरीज प्रोड्यूस करती हैं, और ये दो हार्मोन्स बेसिकली पूरे रिप्रोडक्टिव साइकिल ऑफ फीमेल को कंट्रोल करते हैं. मेल रिप्रोडक्टिव साइकिल को कंट्रोल कौन सा हार्मोन करता है? टेस्टोस्टेरोन. So here are some other facts about ovaries. At birth, a female ovaries contain more than 4 lakh immature eggs. 4 lakh immature eggs. Beginning at puberty, one ovum matures each month. Har mahine approximate one ovum jo hai grow karega aur maturity ki stage tak pahunchega. Next is, a few hundreds get mature during reproductive years of a female and all other degenerate after that. तो रिप्रोडक्टिव ईयर्स ऑफ फीमेल क्या होते हैं? पुबर्टी पे जो स्टार्ट हो 12 से 14 साल की उम्र में, और मेनापोज लगभग 45 टू 48 की एज में मेनापोज हो जाता है, जहां पर फीमेल का मेंस्ट्रुअल साइकिल बंद हो जाता है. मींस ओवरीज से जो ओवियम प्रोड्यूस होते हैं, मैच्योर होते हैं, वो मैच्योर होने ख़त्म हो जाते हैं. तो दिस पीरियड इज अप्रॉक्सीमेटली 30 ईयर्स, एंड ईच मंथ ओनली वन ओवियम विल गेट मैच्योर. Means totally 350 to 400 these eggs are used. Other than this, 360,000 eggs degenerate. Some degenerate in the reproductive years of female, and some got degenerate after the menopause. So now comes to the fallopian tubes. We have just seen the structure of fallopian tubes. This start from the uterus and goes towards the ovaries, and its measures about, its length is 8 to 13 centimeters, and the ends of fallopian tubes lying next to the ovaries has finger-like projections called fimbriae. So we have next slide mein diagram dekhenge fimbriae ka. Now next, the millions of tiny hair-like cilia line the fimbria and interior of the fallopian tubes. Hum cell ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सेल स्ट्रक्चर में पढ़ चुके हैं. सिलिया क्या होते हैं? सिलिया हेयर लाइक प्रोजेक्शंस होती हैं सेल के ऊपर. क्या काम करते हैं ये? बेसिकली सेल के ऊपर कुछ भी जो आए उसको मूव करने का काम करते हैं. और हमने ये भी पढ़ा है कि कुछ एक ऑर्गन्स में ज़्यादा होते हैं, जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम की लाइनिंग में, और सेकेंडली कहाँ ज़्यादा होते हैं?
फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के फिलोपियन ट्यूब्स के अंदर पाए जाते हैं। क्या करते हैं ये? द सिलिया वर्क अलोंग विद द मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शंस कैचिंग द एग एट ओवुलेशन एंड मूविंग इट थ्रू द ट्यूब एट द यूट्राइन कैविटी। क्या कह रहा है कि जो ओवरी से एग निकलेगा उसे फिलोपियन ट्यूब्स तक लेके जाते हैं और फर्टिलाइजेशन होने के बाद उस फर्टिलाइज एग को यूट्रस तक लेके जाते हैं। तो ये मूवमेंट सिलिया के द्वारा और मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शंस के द्वारा कंप्लीट होती है। नाउ फर्टिलाइजेशन टिपिकली अकर्स इन द फिलोपियन ट्यूब्स। तो फिलोपियन ट्यूब्स के अंदर ही बेसिकली फर्टिलाइजेशन होती है। नाउ कम्स द illustration of fallopian tube. So here you can see this whole structure is fallopian tube. This is uterus and these are the hair finger like projections which attaches with the ovary. Okay, this finger like projections are known as fimbria. ठीक है, तो यहाँ से egg release हुआ, this is the second point. यहाँ पर egg थोड़े time के लिए few days के लिए रहता है और अगर fertilization होना होता है तो स्पर्म यहाँ से होता हुआ यहाँ तक पहुँचता है, यहाँ फर्टिलाइजेशन होता है, उसके बाद ये फर्टिलाइज्ड एग जो है यहाँ पर जाके अटैच हो जाता है यूट्रस में, जहाँ ये आगे जाके ग्रो करता है और एक एम्ब्रॉय बनता है। ठीक है, और सेकंड कंडीशन, अगर फर्टिलाइजेशन नहीं होता तो एग वेट करेगा एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए, उसके बाद डिजनरेट होना शुरू हो जाएगा और यूट्रस में आ जाएगा, यूट्रस से होता हुआ नेचुरल फ्लो के साथ बाहर निकल जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट कम्स द यूट्रस। इट इज अ पियर शेप्ड मस्कुलर ऑर्गन इन द फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट। व्हाट इज पियर? दिस इज पियर, सो इट शेप्स लाइक अ इन्वर्टेड पियर। ओके, विल सी इन द डायग्राम। यूट्रस कैन बी डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स। नंबर वन इज फंडस, डोम शेप्ड अपर पोर्शन, देन द बॉडी मेन पोर्शन, देन कम्स द लोअर पोर्शन सर्विक्स। Narrow lower portion of the uterus that connects with the vagina and serves as a sphincter to keep the uterus closed during pregnancy until it is time to deliver a baby. क्या कहता है sphincter? क्या होता है sphincter? एक door। तो ये एक door का काम करता है during pregnancy, जिससे जो baby अंदर grow कर रहा है वो बाहर ना निकल सके, उसको बिल्कुल shut कर देता है door को। ठीक है, इसके अलावा भी cervix के और functions होते हैं, we'll be studying in next slides in detail about the cervix. Then comes the uterus expands considerably and grows to form 10 to 20 times its normal size during pregnancy. See how elastic this organ is. It can grow 10 to 20 times more from its original structure. See how magical and how elastic this organ is, which can grow up to 20 times of its original shape. So now the main body consists of a fur. They are talking about the main body of uterus, the second part of uterus. The main body consists of firm outer coat of muscle, which is known as myometrium. We have just seen in the diagram the outer portion, outer wall of the uterus is myometrium, and the inner lining, which contains many vessels, is vessels and glands, is known as endometrium. The endometrium thickens during the menstrual cycle to allow implantation of the fertilized egg. The endometrium, the inner lining, है वो धीरे धीरे menstrual cycle में thick होती है ताकि जो fertilized egg future में आएगा उसको वो अच्छे से implant कर सके. And when pregnancy occurs, the fertilized egg implants successfully into the endometrium lining. अगर pregnancy होती है तो fertilized miss egg और sperm की है वो यहाँ पर implant होता है, यहाँ पर रहेगा उसको, यहीं पर grow होता है। So now the cervix. The narrow lower portion or neck of the uterus is cervix. So this portion, this is uterus and this lower portion is cervix. The cervix is lined with mucus known as cervical mucus. The cervix की जो lining है उसके ऊपर mucus होता है जिसे हम cervical mucus कहते हैं. Cervical word का मतलब होता है neck.
सर्वाइकल हमारा जो नेक है, जो नॉर्मली हमारी नेक है उसके पीछे वर्टिब्रा होते हैं हमारे स्पाइन में, उनमें उन वर्टिब्राज को भी सर्वाइकल वर्टिब्राज बोलते हैं। उनकी एक डिजीज होती है सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, तो उससे ये कन्फ्यूज ना करना, ये सर्वाइकल मुकस जो है ये सर्वाइकल, हम सर्विक्स वाले सर्वाइकल की बात कर रहे हैं, इससे रिलेटेड भी कुछ डिजीज होती है जैसे सर्वाइकल कैंसर होता है। तो यू शुड नो सर्वाइकल वर्ड इज यूज्ड बेसिकली इन टू कॉन्टेक्स्ट व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट ह्यूमन बॉडी, वन इज सर्वाइकल वर्टिब्राज एंड वन इज सर्वाइकल ऑफ सर्विक्स। ओके, सर्वाइकल मुकस प्रोवाइड्स लुब्रिकेशन एंड स्पर्म ट्रांसपोर्ट ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स। तो क्या करता है ये जो मुकस है, तो लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है और स्पर्म को अंदर जाने में हेल्प करता है। ड्यूरिंग ओवुलेशन सिक्रेशन ऑफ सर्वाइकल मुकस इंक्रीजेज इन रिस्पॉन्स टू एस्ट्रोजन। जब ओवुलेशन होती है, ओवुलेशन होता है जब जो एग मैच्योर होके बाहर आता है उसे ओवुलेशन कहते हैं, उस दौरान एस्ट्रोजन हार्मोन बढ़ जाता है जिससे इसकी सिक्रेशन, मुकस की सिक्रेशन बढ़ जाती है। बट वेन एन एग इज रेडी फॉर फर्टिलाइजेशन द मुकस देन बिकम थिन एंड स्लिपरी ऑफरिंग अ फ्रेंडली एनवायरमेंट टू स्पर्म। तो ये ओवुलेशन के दौरान का जो कुछ पीरियड होता है जब जो एग है वो बाहर निकल के आता है मैच्योर होके, उस दौरान फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का ईच एंड एवरी सेल ऐसा एनवायरमेंट क्रिएट करता है कि अगर स्पर्म अंदर आए तो 99.99% स्पर्म और मिस एगी की मीटिंग हो जाए। सो दिस इज द पीरियड ऑफ फ्यू डेज इन विच मोस्ट फर्टिलिटी ऑकर्स। ओके, विल बी स्टडिंग अबाउट दिस पीरियड एंड अबाउट होल मेंस्ट्रुअल साइकिल इन नेक्स्ट वीडियो। सो एंडोमेट्रियम, दिस इज द इनर मोस्ट लाइनिंग ऑफ द यूट्रस, इट हैज टू लेयर्स। नाउ दिस एंडोमेट्रियम है ऑल्सो हैज टू लेयर्स, वन इज स्टेटम फंक्शनलिस एंड अदर इज स्टेटम बेसेलिस। जैसे इनके नाम से ही कन्फर्म हो रहा है, स्टेटम फंक्शनलिस मीन्स जो मेन फंक्शन करेगी और स्टेटम बेसेलिस मीन्स जो बेस में रहेगी। तो स्टेटम बेसेलिस क्या है, डिपर परमानेंट लेयर गिव्स राइज टू न्यू स्टेटम फंक्शनलिस आफ्टर ईच साइकिल। और स्टेटम फंक्शनलिस इट ग्रोज स्लोली टू बिकम थिकर एंड शेड्स ईच मंथ ड्यूरिंग द मेंस्ट्रुअल साइकिल। क्या कहता है कि स्टेटम बेसेलिस है ये बेस होता है जिसके अंदर सेल्स होते हैं जो स्टेटम फंक्शनलिस को बनाते हैं, और जो स्टेटम फंक्शनलिस है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान जो 28 डेज की होती है अप्रोक्सीमेटली, उस दौरान ये धीरे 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 थिक होती है ताकि अगर फर्टिलाइजेशन हो तो फर्टिलाइज जो एग है वो यहाँ पर इम्प्लांट हो सके। लेकिन अगर एंड में फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तो जो अपर लेयर है ये शेड हो जाती है, ये गिर जाती है और मेंस्ट्रुअल फ्लो के साथ ये जो शेडेड सेल्स हैं, जो शेडेड लेयर है वो वॉश आउट हो जाती है बाहर। सो हेयर यू कैन सी द स्ट्रक्चर अगेन, दिस इज द यूट्रस, दिस इज मायोमेट्रियम एंड दिस इनर लेयर विच हैज टू वॉल, दिस इनर वॉल विच इज कॉल्ड एज द स्टेटम फंक्शनलिस एंड दिस वन इज द आउटर वॉल, डीपर वॉल विच इज नोन एज स्टेटम बेसिलस। ओके, सो नाउ कम्स द वेजाइना। द वेजाइना इज एन इलास्टिक मस्कुलर कैनाल विद अ सॉफ्ट फ्लैक्सीबल लाइनिंग दैट प्रोवाइड्स लुब्रिकेशन एंड सेंसेशन। क्या कहता है कि एक इलास्टिक कैनाल होती है जो सॉफ्ट होती है और फ्लैक्सीबल होती है, और ये बेसिकली लुब्रिकेशन और सेंसेशन प्रोवाइड करती है। इट ज्वाइंस द सर्विक्स टू द वुल्वा, और जो ऊपर सर्विक्स है उसको ये नीचे वुल्वा से मिलाती है, बीच का पार्ट होता है। इट इज कैपेबल ऑफ कंसीडरेबल डिस्टेंशन, अब ये भी इलास्टिक होती है और कंसीडरेबल, एक कंसीडरेबल अमाउंट तक ये अपने आप को वाइड कर सकती है, स्ट्रेच कर सकती है। जब बेबी का बर्थ होता है तो उसका जो सर्कमफ्रांस होती है वो काफ़ी वाइड होती है, तो इसकी इलास्टिसिटी उतनी होती है ताकि बेबी का सिर इसमें से बाहर आ सके। सो इट फंक्शंस एज द रिसेप्टेकल फॉर द पेनिस इन सेक्सुअल इंटरकोर्स एंड डिलीवर स्पर्म टू द फिलोपियन ट्यूब्स एंड यूट्रस। ये पेनिस
के लिए रिसेप्टिकल का काम करती है, दूसरा जो स्पर्म है उसको ये यूट्रस के द्वारा होते हुए फिलोपियन ट्यूब्स तक पहुंचाती है। नेक्स्ट इज इट एक्ट्स एज अ पासेज वे फॉर मेंस्ट्रुअल फ्लो, मेंस्ट्रुअल फ्लो भी इसी में से नीचे पास होता है। नेक्स्ट इज इट ऑल्सो एक्ट एज अ बर्थ कैनल बाय एक्सपेंडिंग टू अलाउ डिलीवरी ऑफ द फीटस ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ, कि चाइल्ड बर्थ के दौरान ये एक्सपेंड हो जाती है ताकि चाइल्ड जो है आसानी से बाहर आ सके। नाउ एन इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट वेजाइना इज इन कॉमन लैंग्वेज द वर्ड वेजाइना इज ऑफन यूज टू रेफर टू द वुल्वा एक्सटर्नल फीमेल जेनिटल, बट इन मेडिकल टर्म्स वेजाइना रेफर्स एक्सक्लूसिवली टू द स्पेसिफिक इंटरनल स्ट्रक्चर। What it is saying is, in common language, normally common people, vagina is vulva ko bolte hain, which is the external structure. But in medical terms, vagina is the internal structure. Okay. So let's study about vulva now. External genitals. The vulva is the outer part of the female reproductive system. It's also called the external genitalia. It is collective term for several anatomical structures. The vulva है outer part होता है female genitalia का, और इसके जो बाहर होते हैं कई सारे structures होते हैं। First is Mons pubis. It is a region of adipose tissue above the vulva that is covered with hairs. Second is labia majora. It is a two-fold adipose tissue. It encloses and protect the other external genital structures. तो ये two-fold skin होती है, ये बाकी के external genital structures के बाहर होती है, जो external genital structures जो बाकी बचे हुए हैं, उन सबको protect करती है। Now the labia minora. Labia minora. It is a two smaller folds of skin that lie inside the labia majora. ये labia majora के अंदर होते हैं, ये भी two fold होते हैं skin के. They contain numerous sebaceous होती हैं oil glands, erectile muscle fibers and numerous vessels and nerve endings which makes it sensitive to touch. So this is the diagram. Here we can see this outer two layer two skin fold is labia majora, and just inside this is the labia minora. Just inside this is labia minora, and here upper portion, this erect portion is clitoris, and below this is the urethral opening, and below this is the vaginal opening, and this thin layer inside the vaginal opening is the hymen, and this area is known as perineum, and below this is the anus. So what clitoris do? The clitoris is a small P-shaped structure. P means मटर के दाने जितनी होती है. It is very sensitive to stimulation and can become erect. It plays an important part in sexual excitement in females. तो clitoris है एक P-shaped की होती है और ये बहुत ज़्यादा sensitive होती है touch में और ये stimulation होने पर females जो हैं sexually excite हो जाती हैं. एक तरह का ये कुछ स्टडीज बताती हैं कि एक फीमेल का छोटा एक तरह से पेनिस होती हैं जो ड्यूरिंग फीटस ग्रोथ ग्रो नहीं करता, बिल्कुल छोटा रह जाता है. दिस इज अ क्लाइटोरिस. तो ये टच के प्रति बहुत सेंसिटिव होती है. सो हेयर यू कैन सी द स्ट्रक्चर अगेन. दिस पोर्शन वी आर टॉकिंग अबाउट, दिस इज क्लाइटोरिस. So next one is external genital continues. The urethral orifice we have just seen, external urinary opening is below the clitoris on the upper wall of the vagina and is the passageway for urine. And then the vaginal opening is separate from the urinary opening and located below it. Then comes the hymen. Hymen is a thin membrane which partially covers the opening of the vagina. It may be torn or ruptured by sexual activity or by exercise. Medically, it is no longer considered to be 100% proof of female virginity. The hymen ka ek thin layer hoti hai vaginal opening ke upar, jo sexual intercourse ke dauran ya
कोई स्ट्रेनस फिजिकल एक्टिविटी के दौरान रप्चर हो सकती है। पहले हमारे इंडियन ट्रेडिशन में, इसके अलावा कई अदर देशों के ट्रेडिशन में भी इसे वर्जिनिटी का प्रूफ मानते थे, लेकिन अब मेडिकली हम ये जान चुके हैं कि ये कई सारी फिजिकल एक्टिविटीज़ लाइक साइकिलिंग, स्विमिंग, उसके दौरान भी रप्चर हो सकती है। तो मेडिकली दिस इज़ नॉट 100% प्रूफ ऑफ फीमेल वर्जिनिटी। नेक्स्ट कम्स द बार्थोलिन्स ग्लैंड्स। दीज आर पी शेप टू स्मॉल ग्लैंड्स विच वाज ऑल्सो देयर इन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड्स। दो छोटी छोटी पी शेप ग्लैंड होती हैं, वैसे ही फीमेल में भी होती हैं बार्थोलिन्स ग्लैंड। दे सीक्रेट अ लुब्रिकेटिंग फ्लूड ड्यूरिंग सेक्सुअल अराउसल विच हेल्प्स इन स्मूथ इंटरकोर्स। हेयर वी कैन सी द डायग्राम। दीज आर द टू बार्थोलिन्स ग्लैंड्स। दीज आर इनसाइड द स्किन, सो वी कैन नॉट सी दैम फ्रॉम आउटसाइड। ओके, दीज आर द बार्थोलिन ग्लैंड्स। So this is the end of this video. Here we have studied all about the female reproductive structures. In the next video, we will be studying oogenesis, which is the birth and maturation of the female egg, means Miss Eggy. And in next video, we will be studying about the menstrual cycle. And then we will be studying the meeting of Mr. Sperm and Miss Eggy, finally, which is known as fertilization. So stay tuned for the next video. Like, share and subscribe, and press the bell icon of the channel for firstly notification of the next videos. Thank you.